साथियों, यहाँ पर मैं आज आपके सामने एक नई होम रेमेडी के साथ हाजिर हूँ। इस रेमेडी में हम बात करेंगे खांसी के मुतालिक। तो जैसे ही मौसम तब्दील होता है, मौसम तब्दील होने के साथ ही खांसी, नज़ला, जुकाम जो है वो असरअंदाज होना शुरू हो जाती हैं, स्पेशली उन लोगों पर जिनमें कुफ्ते-ए-दाब की काफ़ी कमी होती है। तो यहाँ पर मैं आपके लिए 2 से 3 आसान सी होम रेमेडी लेके जो आपको आसान लगे, जो आपको अच्छी लगे, या जो चीज़ें आपको अवेलेबल हों, तो उनके इस्तेमाल से अपनी खांसी को दूर भगाएं। चाहे आपकी बलगमी खांसी है, चाहे खुश्क खांसी है, तो इस खांसी से आप फौरी निजात जो है वो हासिल कर लेंगे। चाहे वो काली खांसी है, तो इसके लिए आपने क्या करना है, अगर तो आपको खुश्क खांसी है तो आपने सफ़ेद हशाश लेनी है और मिश्री, दोनों को हम वज़न लेना है, यानी दोनों की मिकदार एक जैसी लेनी है। फिर इन दोनों को अच्छे तरीके से पीस लें। पीसने के बाद इसको दिन में जो है 3 से 4 दफ़ा जो है 2 से 3 दफ़ा, 3 से 4 दफ़ा इसके तकरीबन जो है आधा चम्मच आपने इसका खाना है। तो ये आपके पुरानी खुश्क खांसी जो है उसका हाथमा फौरी हाथमा हो जाएगा। इसी तरह दूसरी रेमेडी यहाँ पे है बादाम से। तो आपने क्या करना है, अगर आपकी मौसमी खांसी है और खांसी आपकी जान नहीं छोड़ रही, तो आपने 9 से 11 बादाम लेने हैं और उनके छिलके रिमूव करने के बाद आपने तवे पर या सासपैन में बादामों को डालें और उनको भुनें, हल्का यानी ब्राउन कर लें, लाइट ब्राउन करें और वो क्रिस्पी से हो जाए, तो उनको उतारें और उतारने के बाद इनको खाएं। और इस रेमेडी के लिए स्पेशल यह है कि आपने रात को खाएं और खाने के बाद आपने ना ही कोई पानी पीना है, ना ही कोई सी चीज़ मज़ीद कोई चीज़ खानी है, तो सो जाएं। सुबह आप उठेंगे तो जहाँ पे आपकी 100% खांसी है वो 50% उसमें कमी वाक़या हो चुकी होगी। अगर इसी रेमेडी को आप 2 से 3 दिन करते हैं तो आप अपनी खांसी से मुकम्मल तौर पर निजात हासिल है। यहाँ पे क्या है कि बलगमी खांसी है आपकी, यानी आपके साथ खांसी तो है, साथ आपके रेशा भी आता है। तो आपने क्या करना है, अदरक लेनी है, 1 चम्मच अदरक का रस लें और उसके अंदर 1 ही चम्मच जो है शहद लें, यानी 2 चम्मच तकरीबन ये बन जाएगा। 1 चम्मच शहद के अंदर 1 चम्मच अदरक का रस, इसको मिक्स करें और मिक्स करने के बाद इसको खाएं। इसको खाएं। खाने से क्या होगा कि इसकी आपकी बलगमी खांसी, सर्दी, अगर आपको ठंड लगी हुई है, सर्दी है, या आपके सीने की जकड़न है, तो इन सब को ये ख़त्म करने में आपकी काफ़ी हद तक मदद करेगी। तो अगर आपके साथ खांसी का मसला है, या बच्चे जो हैं वो अमूमन जो है सर्दियों में मौसम की तब्दीली की वजह से जो है इन बीमारियों की जद में आ जाते हैं, तो इस रेमेडी, इनमें से जो रेमेडी आपको अच्छी लगे, आसान लगे तीनों में से, उसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। लेकिन साथ ही साथ मेरी वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन को मस्ट क्लिक कीजिएगा, ताकि मेरी न्यू आने वाली तमाम रेमेडीज़ आपको आसानी से मिल सकें। शुक्रिया।